हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इशरत, आप देख रहे हैं मसाला पॉइंट चैनल। तो आज हम बनाएंगे सोयाबीन की सब्ज़ी जो हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो आप इसे एंड तक देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन टिक करें। तो शुरू करें। यहाँ पे हमने लिया है 150 ग्राम सोयाबीन और अब हम इसे क्या करेंगे, उबलते हुए पानी के अंदर ऐड कर देंगे। पानी हमने पहले से रखा हुआ है और यहाँ पर पानी हमारा उबल गया है। तो इसके अंदर हमने सोयाबीन डाल दिया है और एक उबाल आने का वेट किए और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक उबाल आ गया है सोयाबीन में। और हम इंडक्शन मशीन को बंद कर देंगे यहाँ पे और पतीली को नीचे उतार के रख देंगे। हमारा सोयाबीन पहले से डबल हो गया है फूलकर। और इसके बाद जब तक हमारा सोयाबीन ठंडा हो रहा है तब तक ये टमाटर को हम क्रश कर लेंगे। और इस तरह से हम सारे टमाटर को क्रश कर लेंगे। ये 4 टमाटर हमने लिया है और इसका 2 टुकड़ा कर लिया है टमाटर को। आप देख सकते हैं एक टमाटर में 2 हिस्सा हमने कर लिया है। और इस तरह से हम सारे टमाटर को क्रश कर लेंगे और ये छिलका इसका बिल्कुल अलग हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं कि किस तरह से कितने आसानी से छिलका अलग हो गया है। और इस तरह से हम क्रश करके सारे टमाटर का छिलका अलग कर लिए हैं। आप भी इसी तरह से क्रश कर लें तो ग्रेवी बहुत बेहतरीन बनेगी। ये सब छिलका हमारा अलग हो गया है। यहाँ पे हम एक कढ़ाई चढ़ा दिए हैं गैस के ऊपर। कढ़ाई गरम हो चुका है और यहाँ पर हम 2 बड़ा चम्मच तेल ऐड कर देंगे। ये सरसों का तेल है। और यहाँ पे सोयाबीन हम पानी से निकाल लिए हैं और इसको अच्छे से हाथ से दबा दबा करके पूरा पानी हमने निचोड़ लिया है। ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है और इस तरह से हमने पानी को निकाल लिया है। ये बहुत ज़रूरी है, पानी बिल्कुल निकाल लेना चाहिए, तभी जाकर हमारा सोयाबीन जो है वो ग्रेवी को अब्जॉर्ब कर पाएगा। और ये आप देख सकते हैं तेल हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है। ये जो सरसों का तेल होता है इसे बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए, यानी कि धुआं निकलने लगे हल्का सा, तो समझें तेल गर्म हो चुका है, नहीं तो इसका कच्चापन देर तक रहता है। और यहाँ पे हम सोयाबीन ऐड कर दिए हैं और 2 से 3 मिनट तक हम हाई मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई कर लेंगे। लगातार चलाते हुए हमको फ्राई कर लेना है। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि सोयाबीन जो है सख्त ना होने पाए। अगर ये ज़्यादा सख्त हो गया तो सालन को ये सोख नहीं पाएगा और खाने में ये बिल्कुल सॉफ्ट नहीं लगेगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये यहाँ पे हमने 2 आलू बड़ा बड़ा बॉयल कर लिया है और बॉयल होने के बाद हमने इसे चॉप कर लिया है। तो हम क्या करेंगे, सोयाबीन के साथ ही इसे भी फ्राई कर लेंगे। अगर आप चाहें तो आलू को पहले फ्राई कर लें या बाद में फ्राई करें या साथ में फ्राई करें। ज़रूरी नहीं है कि जैसा हम करें वैसा करें, आपको जो आसानी लगे उस तरह से आप कर लें। और 2 से 3 मिनट तक हमने फ्राई कर लिया है ये आलू और सोयाबीन को। और अब हम क्या करेंगे, प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कि हल्का सा ही हमने फ्राई किया है
और वापस उसी कढ़ाई के अंदर हम थोड़ा सा तेल और ऐड करेंगे, यानी कि 1 बड़ा चम्मच, जिससे आप सालन चलाते हैं उतने बड़े चम्मच से 1 चम्मच हम तेल ऐड किए हैं सरसों का। सरसों का तेल फ़ायदेमंद भी है और इसका खाना भी अच्छा बनता है, सब्जी वगैरह जैसे। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है बिल्कुल अच्छे से। तो यहाँ हम 2 तेज़पत्ता ऐड कर देंगे, 1 दालचीनी का टुकड़ा और 2 इलायची और 2 लौंग ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने इलायची और लौंग को ऐड कर दिया है और थोड़ी देर के लिए इसे हम फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम ये चॉप किया हुआ प्याज को डाल देंगे। ये हमने बारीक प्याज काट लिया है, 4 प्याज है यहाँ पर, बहुत बड़ा भी नहीं है और छोटा भी नहीं है, मीडियम साइज़ का 4 प्याज है। और टमाटर और प्याज से ही हमारा जो ग्रेवी है वो बहुत बेहतरीन बनेगा और सोयाबीन में ग्रेवी ज़्यादा रहता है तभी अच्छा लगता है। तो इस तरह से हम प्याज को चला लेंगे, लगातार नहीं चलाएं, नहीं तो क्या होगा, प्याज जल्दी से फ्राई नहीं होगा। अगर आपको प्याज जल्दी से ये चाहिए कि गोल्डन ब्राउन हो जाए तो थोड़ा सा नमक ऐड कर दें। मैं तो नहीं कर रही हूँ नमक ऐड, अगर आपको जल्दी है तो आप तो इस तरह से आराम आराम से हम प्याज को चलाते रहेंगे जब तक हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है, तब तक हमको चलाते रहना है। जब तक हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो रहा है तब तक हम चलाते रहेंगे। तो प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन होते रहेगा। लो मीडियम पर हमने गैस को रखा हुआ है और यहाँ पर हमने 3-4 हरी मिर्ची बारीक काट ली है और आधा टीस्पून हमने गरम मसाला लिया है, आधा टीस्पून हमने जीरा काली मिर्च पाउडर लिया है और यहाँ पे आधा टीस्पून हमने लिया है धनिया पाउडर। उसके बाद हमने आधा टीस्पून हमने लिया है कश्मीरी मिर्ची पाउडर और आधा टीस्पून हमने पहले हल्दी लिया है। ये सब मसाला एक जगह हम इकट्ठा कर दिए हैं और यहाँ इस वक्त हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। थोड़ी देर और हम पकाएंगे। और इस वक्त हम डाल देंगे 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे, यानी कि इसका कच्चापन निकल जाए। ये सारे प्रोसेस हमें हाई मीडियम फ्लेम पर रखना है, यानी कि लो पर भी नहीं रखना है और हाई पर भी नहीं रखना है। हमारा यहाँ पे लहसुन अदरक भून चुका था, थोड़ा पक चुका था, तो हमने टमाटर को ऐड कर दिया है जो क्रश करके हमने रखा हुआ था और इसे भी हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। इस वक्त हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे ताकि ये हमारा टमाटर जो है वो अच्छे से गल जाए। और यहाँ पे हमारा टमाटर पानी भी छोड़ दिया और उस पानी के अंदर टमाटर भी भुन गया और ये जो मसाला हमने पहले से निकाल कर रखा हुआ था वो सारे मसाले यहाँ पे हम ऐड कर देंगे। और इसे भी अच्छे से भून लेंगे।
थोड़ा सा हमने भून लिया है। उसके बाद हम थोड़ा सा पानी ऐड कर रहे हैं यहाँ पे। इस वक्त आप देख सकते हैं कि 2-3 चम्मच हमने पानी इसमें ऐड कर दिया है। और मसाले के अंदर ही हम आधा टीस्पून नमक भी ऐड कर देंगे। नमक का तो कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि आप अपने हिसाब से नमक ऐड करें। और इसे हम 2-3 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर हमने रखा हुआ है सालन को। और 2-3 मिनट हमारा हो चुका है, मसाला हमारा पक चुका है। और मसाले के साथ ही हम क्या करेंगे, ये जो हमने आलू फ्राई करके रखा था, सोयाबीन से हमने निकाल लिया है, अलग कर लिया है। और मसाले के साथ हम आलू को भी पका लेंगे। और आलू ऐड करने के बाद हम 2 मिनट के लिए कवर करके छोड़ दिए थे, बिल्कुल लो फ्लेम पर। और यहाँ पे हमारा आलू और मसाला दोनों पक चुका है और तेल भी छोड़ दिया है। आप देख सकते हैं किनारे किनारे तेल छोड़ दिया है। तो अब इस वक्त हम ग्रेवी के लिए पानी ऐड कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने पानी कितना ऐड किया हुआ है। और अब हम हाई फ्लेम पर 3 से 4 मिनट के लिए, ये सोयाबीन ऐड करने के बाद 3 से 4 मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पर गैस पर पकाएंगे और कवर कर देंगे। इस वक्त आप क्या करें कि कसूरी मेथी भी ऐड करें। यहाँ पर 2 चम्मच कसूरी मेथी भी ऐड करें और थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर दें तो अच्छा रहेगा, खुशबू अच्छी आएगी। और यहाँ हमारा सोयाबीन बिल्कुल तैयार है। गैस को हमने बंद कर दिया है और अब हम इसका प्लेटिंग कर लेंगे। तो अब हम एक बाउल के अंदर सर्व करेंगे। और यहाँ मैंने एक बाउल के अंदर निकाल लिया है सोयाबीन को। देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका कलर आया है। और यहाँ पे हम फ्रेश थोड़ा सा धनिया का पत्ता डाल देंगे, बारीक कटा हुआ। तो आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू।